वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। सो आज हम लोग बाइक धोने वाले हैं। अपनी दो बाइक हैं, 370 है और एक 125 है। तो 370 मेरा भाई धोएगा, मोर्चेस और 125 मैं धोऊंगा। ये बाल्टी से धो रहे और मैं पाइप से धोऊंगा। सो आप देख सकते हैं ये मिक्सचर बना हुआ है, सर्फ का है और इसमें 1 कप पानी है जिसको इस स्पॉन्ज के जरिए पूरे बाइक पे मारा जा रहा है। अभी हम मदन पे भी मार के चेक करें। ये पहले देख लें कितना गंदा है और उसके बाद इतना गंदा हुआ पड़ा है बाइक। नंबर आपने देने। अभी ये धो रहे थे, ये दूसरा भी धोएगा। बिल्कुल नौकर समझ रहे ये बेवकूफ़ इधर भी मारना शुरू हो गए और इधर नहीं मारते होते। और निकले यार, तभी से बात करो, तुम्हारे चुप है यार, वीडियो वायरल होगी तभी मैं बोला। चले बढ़िया। अपनी उंगली को इसके आगे रखेंगे तो ये प्रेशर आ जाएगा। बस कर रहे हैं यार आप तो मान योद्धा है। जी अभी हम इसे डबल स्टैंड पे खड़ा करेंगे। बीच पीछे सही कर है। वो अदन ने खुद की हुई है। भाई हमने इसके ऊपर भी मारना था, घर देख रहे हैं। ऊपर नहीं मारते होते। वो देखो वहाँ से बाइक तुम चुप करो। और यहाँ से सारी शर्ट हमने खुद की हुई है। प्रेशर दिया आगे से उड़ जाएगा। ये मैं आपको फोर्स एंड प्रेशर बढ़ा रहा हूँ। वाइपर ले आ। और मोटर बंद कर दे। अब्बास भाई की बारी है। क्या जा रहा है बाइक को, इससे बाइक की लुक में जो नमी है वो आ नहीं आएगी। तू कुछ जाए तो आगे ब्लॉग बना ले। ये देखिए जी इसका फुटबॉल कुछ भी जाएगा। कबाड़ आगे से इसमें सवाल नहीं रखे हुए हैं। तू कुछ मैं अभी साफ करूंगा। लगाया भी जितना मैंने गंद हुआ है ये वाइपर मार के बाहर निकालेगा। और लगाया भी मैंने और अभी समेटूंगा भी मैं। बस इनका छोटा सा काम था। भाई ते हमने भी सारा ये चेक करें गाइस। फुल फर्नेस्ड न्यू 125 AC/70 आ चुके हैं। यस हुए पड़े हैं दोनों बाइक। ये इनको धोने वाला, साफ करने वाला।